जवाहर नवोदय विद्यालय द्वारा गति निर्धारक क्रियाकलाप के अंतर्गत आज स्काउट और कक्षा 9 के बच्चे नज़दीक के हाई स्कूल सिमलकोट में जाने की तैयारी कर रहे हैं और समाज को गति देते हुए और एक तरह से जवाहर नवोदय विद्यालय का प्रचार प्रसार और यहाँ पर मिलने वाली सुविधाओं के बारे में वहाँ के विद्यालय के बच्चों को अवगत कराया जाएगा और एक नाटिका का आयोजन भी किया जा रहा है स्वामी विवेकानंद जी के अवसर पर। तो ये हम एज यू कैन सी द गाइड्स आर लीडिंग द कंटिंजेंट विद अवर रिस्पेक्टेड टीजीटी इंग्लिश मैम मिसेस आरती रानी एंड दे आर वेटिंग फॉर अस द स्कूल ऑफ सिमलकोट दैट इज हाई स्कूल। आई जस्ट स्पोक टू द प्रिंसिपल सर, ही वॉज जस्ट वेटिंग फॉर अस eagerly. You can see the natak contingent, the drama contingent. They will be playing something about Swami Vivekananda ji. Here you are Swami Vivekananda ji, and here are the students of class 9 and the scouts and the guide have passed on the march. Now second in the march, the scouts of class 9 along with two volunteers, they are taking care of the traffic, Sahil Beri and Chandra Mohan. After that, some of the belongings are there, which he is carrying. Ayush and Mudit helping him out. It is about spreading the awareness about the Jawahar Navoday Vidyalaya and the facilities being provided by them. Other than, it is called pace setting activity because we will be leading the society or the nation and telling about the things to the society and the students, particularly of the high school Simalkot, about the facilities which our students get free of cost, quality education, residential setup along with hot water supply. The school is situated 12 km away from the main city here at village Marsoli, post office Artgaon Shilling. You can see here the students are eager and they are very happy to participate in the activities just like these cross-curricular activities. It will give direction to the society and the nation, and they are the nation builders. You can see here we are 6 teachers going with them, myself Hemant Upreti, TGT Mathematics, JNV Pitharagarh, and Mr. Vipin Kumar, TGT English, is just there behind, and Mr. Arvind Kumar, TGT Arts, and Mrs. Aarti Rani, TGT English, along with two of the volunteers or two of the volunteer teachers, Mr. D. Deka Asmis sir, Asmis teacher, and TGT librarian Mr. M. L. Bharti. They have just reached the destination and they are ensuring the preparation. As soon as we reach there, we will be able to start the program. As we reach there, the seating arrangements have already been made, some refreshments will be provided later on, and we will be providing some gifts to the high school Simalkot students and the pace setters, we will say, rather than in place of students, we will say the pace setters are moving ahead, marching ahead, leading the society and giving some good things to the society in return. Thank you. We have reached, passed on Rikhai, and we are just reaching Simalkot. The students, the contingent led by the guides of JNV Pitharagarh and the volunteer teacher, Mrs. Aarti Rani ma'am, is taking care of their safety and security. You can see here the serene beauty around here. You can see the Himalayas. Now it is a little bit hazy weather, otherwise Himalayas also are visible from here. You can see the surroundings are proper, neat and clean area of Simalkot. JNV Pitharagarh, as called by Mahatma Gandhi ji, also mini Kashmir. So it really is a mini Kashmir. Yeah, Swachh Bharat Mission. Dustbin also is there. You can see the surroundings here. The students are coming along. We have just reached the. ये इस देश की व्यवस्था को कितने अच्छे बच्चे स्काउट गाइड और ये सब जाते हुए और ये अरविंद सर यहाँ खड़े हुए। चलो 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 अब सिस्टम से चलना सिस्टम से।
ठंडा जो पानी पियोगे तो ऐसे होगा। दूसरे को दे दे, थोड़ी देर इसको दे दे, पकड़ लेगा, पकड़ ले बेटा। कोई नहीं, इतना वजन नहीं जाने का। वंदे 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 मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, भारत माता की जय। इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, जय भारत, जय भारत, स्वच्छ भारत, स्वच्छ भारत, जय भारत, जय भारत, विजय भारत, विजय भारत, जय नवोदय, जय नवोदय, जय हो, जय हो। बनना दौड़ दौड़ और ये बच्चे अपने गंतव्य स्थान पर पहुंच गए हैं, जिस विद्यालय में आज पेश सेटिंग एक्टिविटी होनी है वहाँ ये बच्चे सभी आ गए हैं। ये भोलू और उसके गुरुजी खड़े हुए हैं। गुरुजी थोड़े कमज़ोर रह गए हैं और भोलू खाते पीते घर के हैं। मेरे सहपाठियों एवं छोटे भाई बहनों, आप सभी को शुभ अपराह्न। शुभ अपराह्न। आज मैं दिया, कक्षा 9वीं की छात्रा, आप सभी के समक्ष बताना चाहती हूँ कि कैसे मैं जवाहर नवोदय विद्यालय में आई थी। और अभी मैं 6th में आई थी और अभी हमें, मतलब अभी 9th क्लास में हूँ, तो लगभग 3 साल हो गए हैं। और क्या कहते हैं, 7th, मतलब 8th क्लास तो हमने लॉकडाउन लग गया था उस कारण घर में से ही पढ़ी थी। लेकिन जब मैं 6th क्लास में यहाँ आई थी, पहले तो सभी को बुरा लगता है कि हाँ हम अपने पेरेंट्स से दूर हैं, मतलब कैसा लगेगा, सब काम अकेले करना पड़ेगा। बट फिर बाद में यहाँ के टीचर्स और मेरे जितने भी फ्रेंड्स बने, उन सब ने मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प की। मतलब कुछ भी प्रॉब्लम होती थी तो मेरी हेल्प करते थे, चाहे वो पढ़ने लिखने में ही क्यों ना हो। जैसे कभी होता है कि क्लास में हमें कोई टॉपिक समझ नहीं आता है, तो उस टाइम पे हम अपने हाउस में आते हैं, फिर एक दूसरे से डिस्कस करते हैं तो सारे टॉपिक्स क्लियर हो जाते हैं। इन सबको मैं थैंक्स कहना चाहूँगी कि इन्होंने मेरी इतनी हेल्प की। और तो मैं बस ये कहना चाहूँगी कि जो JNV है, मतलब वो हमें एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। यानी कि फ्री एजुकेशन तो होती ही है, साथ में हम उसमें डिसिप्लिन भी सीखते हैं, सेल्फ डिपेंडेंस भी सीखते हैं कि हमें अपना काम कैसे खुद करना है। और मतलब वहाँ हम सबसे ज़्यादा इंस्पायर होते हैं। इंस्पायर कैसे, कि मतलब जैसे हम घर में रहते हैं,
ठीक है, तो हम सारे काम मतलब हमारे पेरेंट्स करते हैं मोस्टली, तो हमारे, बट जब हम स्कूल में आते हैं, यहाँ GNB में होते हैं हम, तो मतलब हमारे जितने भी काम हैं, चाहे वो हमारी हम जैसे मेस जाते हैं, हम अपनी प्लेट खुद धोते हैं, अपने कपड़े खुद धोते हैं, तो वो उससे हम सेल्फ डिपेंडेंट बनते हैं। और साथ ही हम वहाँ पढ़ते लिखते भी हैं, कोई भी डाउट होता है तो टीचर्स तो हमारे साथ 24 आवर्स रहते हैं, तो हम कभी भी पूछ सकते हैं उनसे डाउट। और तो बस, और थैंक यू। अगर प्रधानाचार्य महोदय की अनुमति हो तो कार्यक्रम को प्रारंभ किया जाए सर। और धूप भी हो रही है ना। प्यारे बच्चों, जवाहर नवोदय विद्यालय पिथौरागढ़ की तरफ से हम स्काउट के बच्चे और क्लास 9 के स्टूडेंट्स आपसे इंटरेक्शन करने आए हैं, और छोटी सी एक कहानी बताना चाहते हैं हमारे लाइब्रेरियन सर श्री एम एल भारती जी। ठीक, आदरणीय प्राचार्य महोदय, हमारे शिक्षक साथियों, यहाँ के प्यारे बच्चों और हमारे यहाँ के भी प्यारे बच्चों, मैं नवोदय विद्यालय में लाइब्रेरियन हूँ, और बिना बताए हम अपना काम यह समझते हैं जब हमारे छठी के बच्चे आते हैं, जैसा कि बच्ची ने बताया, तो हमें किसी ने बताया नहीं, लेकिन हमने अपने आप ही इस चीज़ को संभाल लिया है कि बच्चों को यहाँ नवोदय में तब रुकते हैं जब उनको खुश रखा जाता है। तो मेरा काम होता है, जाता हूँ, इंट्रोडक्शन हुआ शुरू में, उसके बाद उनको मैं कहानियाँ सुनाता हूँ, एक कहानी, दो कहानी, चार कहानी, तो बच्चों को अच्छा लगने लगता है, वो हंसने लगते हैं, थोड़ा घर का गम भूल जाते हैं। ये बच्चे अच्छे से जानते होंगे, और ये कहानी मैं छठी से लेकर 10वीं तक सुनाता हूँ, और पिछले 25 साल से सुना रहा हूँ क्योंकि 26 साल मेरा नौकरी का 26वां साल है, तो 25 साल से मैंने पहले साल से शुरू कर दिया था, और MP UP जहाँ जहाँ मैं रहा, सब जगह ये मेरा टेक्निक रहा, सब बच्चे को सुनाता रहा, और सब बच्चे इस तरह से बहुत खुश रहते रहे और एडजस्ट हो गए। मेरा जो उद्देश्य रहता था कि बच्चे इस नवोदय में एडजस्ट हो जाएं, तो एडजस्ट होते रहे। तो अभी मुझे कोई कहानी तो लंबी चौड़ी नहीं आ रही, लेकिन एक छोटी सी आ रही, तो मैं भी सुना देता हूँ आप लोगों को। ये कहानी इस पे है कि जब हमें किसी विषय पर कुछ नहीं आता है और हम सामूहिक रूप से कहीं हैं, तो चुप रहना चाहिए। ये सबसे अच्छी विधा होती है कि हमें अगर उस विषय में कुछ नहीं आता है तो बिल्कुल चुप रहें। ये चुप रहने पे एक बात है कि राजा के यहाँ एक राजकुमार उत्पन्न हुए, पैदा हुए, थोड़ा 2-4 साल के हुए, बड़ी घर में खुशियाँ मनाई गई। उसके बाद 2-4 साल के जब हुए तो ये देखा लोगों ने कि वो कुछ बोल ही नहीं रहे हैं। धीरे धीरे परेशानी लोगों की बढ़ी राजमहल में कि भाई राजकुमार तो बोल ही नहीं रहे हैं। तो राजा ने मतलब अन्य लोगों को बुलाया, ज्योतिषी और साधु, जो जो सबसे विचार विमर्श किया कि भाई राजकुमार बोल क्यों नहीं रहे हैं। तो उन लोगों ने बताया कि हो सकता है पूर्व जन्म में कोई संत रहे होंगे या मौन धारण किए रहे होंगे, हो सकता है उसी का प्रभाव है। तरह तरह की बातें लोग बता दिए, बोले कुछ समय बाद बोलेंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। काफ़ी समय बीत गया और जो बच्चा थे वो युवा हो गए राजकुमार। एक दिन इसी तरह से बाग में घुमाने के लिए जो है मंत्री जी उनको ले गए, बाग में घूम रहे थे राजकुमार, तभी जो है ऊपर से एक कौवा बोल दिया काव। मंत्री जी को लगा कि ये डिस्टर्ब हो जाएंगे राजकुमार। मंत्री ने तुरंत जो है उसको शूट कर दिया, कौवा जो है ज़मीन पर गिर गया। अब राजकुमार बोल उठे कि अरे देखो, तुम बेवजह क्यों ऊपर से बोल दिए तो जान चली गई ना। अब ये तो वाकया हो गया, लेकिन मंत्री जी के खुशी कोई ठिकाना नहीं रहे, बोले अरे राजकुमार बोल दिए,
राजकुमार बोल दिए खूब खुश हो रहे हैं और गए राजा के पास, बोले कि राजा राजकुमार बोले हैं आज, तो सबको खुशी हुई, बोले ठीक है भाई, उनको खूब इनाम दिया गया, खुश हो गए। और कुछ दिन और बीता, लेकिन राजकुमार तो वैसे ही जैसे पहले मौन थे अभी भी हैं। राजा को शक हुआ, बोले ओ चाटुकारता करता है, कह रहा है कि राजकुमार बोले थे, बोले हाँ, बोले इसको फांसी पर चढ़वा दिया जाए, मंत्री को फांसी पर चढ़वा दिया जाए, ये झूठ बोलता है। अब आदेश हो गया, मंत्री जी के जो है जान हलक में पड़ गई, और दौड़ के राजकुमार से कि क्यों राजकुमार आप उस दिन बोले थे ना, तो कुल मिला के बोले कि इसीलिए तो कहता हूँ कि कम बोलना चाहिए, अब बोले तो तुम्हारी भी जान देखो खतरे में आ गई ना। ये कहानी रहा। तो कहानी का मतलब, मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है इस कहानी का, मतलब कि जहाँ जब बोलना हो आवश्यकता हो तभी बोलना चाहिए, अदरवाइज शांत रहना चाहिए। धन्यवाद आपने। तो आपने देखा भारती जी ने एक बड़ी अच्छी कहानी आपको सुनाई। कहानी ये थी कि जितना देखो, अति का भला न बोलना, अति की भली न चूप, अति का भला न बरसना, अति की भली न धूप, क्योंकि धूप बहुत तेज हो रही है। हम अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं, गति देते हैं, गति निर्धारित कार्यक्रम में। एक छोटी सी नाटिका, स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिन कब मनाया जाता है आप मुझे बताइए। स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिन कब होता है? 12 जनवरी, बोलो बेटा, है ना। उस दिन को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में। किस रूप में? राष्ट्रीय युवा दिवस रूप में। स्वामी विवेकानंद जी के बारे में सबको पता है, है ना। उन्होंने क्या किया? अध्यात्म का प्रचार प्रसार, भारत का धर्म और अध्यात्म का प्रचार प्रसार पश्चिमी देशों में जाके किया, है ना। आपने देखा होगा बहुत सारे, जब हरिद्वार या ऋषिकेश में देखा होगा बहुत सारे विदेशी पर्यटक आते हैं, वो यहीं का हिंदू धर्म ग्रहण कर लेते हैं और यहाँ का आध्यात्म धर्म नहीं भी ग्रहण करें तो आध्यात्म का फॉलो करते हैं, गीता का अनुपालन करते हैं, है ना। तो स्वामी विवेकानंद जी के जीवन के प्रसंग के एक छोटा सा प्रसंग है उनके जीवन का, उसके लिए जो है मैं नाटिका के कन्वीनर्स और जो बालिकाएं हैं और जो बालक हैं कक्षा 9 के, वो आपके सामने इसको प्रस्तुत करेंगे। प्लीज आइए। पुलिस का पात्र निभाते हुए अविरल, जॉर्ज का पात्र निभाते हुए लवली, hey, I'm George. हैरी शेख फ्रांस के विद्वान का पात्र निभाते हुए नेहा, हेलो गुड आफ्टरनून, आई एम जॉर्ज एंड आई एम ए जीनियस। सत्य को 1000 तरीकों से भी बताया जाए, फिर भी हर एक सत्य सत्य ही रहेगा। अब मैं नाटक को आरंभ करना चाहती हूँ, जिसमें स्वामी विवेकानंद जी स्टेशन में यात्रा करते हुए कहीं जा रहे थे और स्टेशन में उन्हें एक अंग्रेज मिल जाते हैं तथा उनके वस्त्रों की मजाक उड़ाने लगते हैं। स्वामी विवेकानंद जी अलोंग विद हिज डिसिपल भोलू आर वेटिंग एट द रेलवे स्टेशन। सम ऑफ द मिसक्रिएंट्स ट्राई टू डिमोरलाइज देम एंड पासिंग सम कमेंट्स, लेट अस सी हाउ ही डील्स विद दैट। हेलो मिस्टर, नमस्ते, लगता है इन्हें इंग्लिश बोलने नहीं आती, आप कैसे हैं? आई एम फाइन, एंड व्हाट अबाउट यू? आपको इंग्लिश आती थी फिर भी आपने मुझे हिंदी में जवाब क्यों दिया? क्योंकि हिंदी मेरी मातृभाषा है, पहले आपने अपनी मातृभाषा को सम्मान दिया इसलिए मैंने भी अपनी मातृभाषा को सम्मान दिया, बाद में आपने मेरी मातृभाषा को सम्मान दिया इसलिए मैंने भी आपकी मातृभाषा को सम्मान दिया। वाह क्या उच्च विचार है, आपका सामान कहाँ है? मेरा सामान, सामान इतना ही है, बस इतना ही, शरीर पर एक कपड़ा, बस इतना ही, यही आपकी संस्कृति? हमारी संस्कृति तो ऐसी ही है, क्योंकि आपकी संस्कृति आपके दर्जी पर निर्भर है और हमारी हमारे चरित्र पर। वाह क्या संस्कृति है, चलिए मैं आपको एक प्रश्न पूछूं। अरे आपकी कुर्सी लेते हैं। अरे नहीं नहीं छोड़ देता हूँ। वैसे आपका नाम क्या है? मेरा नाम विवेकानंद। बाहरी स्वभाव केवल अंदरूनी स्वभाव का बड़ा रूप है। स्वामी विवेकानंद को 2 लड़कियाँ उनके घड़ी के लिए उन्हें परेशान करते हुए, अरे देखो तो कैसे कपड़े पहने हैं, अरे उनकी घड़ी तो देखो, अरे वाह घड़ी तो बहुत अच्छी, चलो लेते हैं। हम अपनी घड़ी दे दो वरना हम तुम्हारी शिकायत पुलिस से कर देंगे कि तुम हमें छेड़ रहे हो। गुरुजी को सुनाई नहीं देता,
चलो इन्हें लिख के देते हैं। हमें अपनी घड़ी दे दो वरना हम तुम्हारी शिकायत पुलिस से कर देंगे कि तुम हमें छेड़ रहे हो। ये लो, ये कहा जा रहा है? तुम जैसे को सबक सिखाओ। तुम बोल सकते हो सर? वो दोनों लड़कियां मेरे घर में आप लोग गुरुजी को परेशान कर रहे हैं। नहीं, हमने कुछ नहीं किया। तो ये क्या है? ये झूठ है, ये हमारी परेशान की कोशिश कर रहे हैं। ये सच है? हमने कुछ नहीं किया। शक्ति जीवन है, निर्बलता मृत्यु, विस्तार जीवन है, संकोचन मृत्यु, प्रेम जीवन है, द्वेष मृत्यु। अब मैं नाटक को और आगे बढ़ाते हुए जिसमें स्वामी विवेकानंद जी को दो लड़के उनको अंडे फेंक कर परेशान करते हैं। देखो शहर में दो नए लड़के नजर आ रहे हैं। चलो इन्हें परेशान करते हैं। चलो चलो अंडे पकड़े आ रहे हैं। ये क्या बदतमीजी है? मुंह में अंडे क्यों मार रहे हो? बदतमीजी हमने नहीं, तुमने की है। तुम्हें कुछ पाना है तो तुम अपने लक्ष्य की तरफ केंद्रित रहो, और इस देश के नागरिक होने के नाते तुम्हारा फर्ज बनता है कि यहाँ आने जाने वालों को तुम राह दिखाओ, ना कि उन्हें ऐसे परेशान करो। हम माफी चाहते हैं। अब जो तुमने गंदगी की है उसे साफ करो। जी, जब तक आप खुद पर विश्वास नहीं करते तब तक आप भगवान पर विश्वास नहीं कर सकते। अब मैं नाटक को और आगे बढ़ाते हुए जिसमें स्वामी विवेकानंद जी शिकागो में भाषण देने गए और फ्रांस के एक विद्वान को उनका भाषण पसंद आ गया। अमेरिकी बहनों और भाइयों, आपके इस स्नेहपूर्ण और जोरदार स्वागत ने मेरा हृदय अपार हर्ष से भर दिया है। मैं आपको दुनिया की सबसे पौराणिक संत परंपरा की ओर से धन्यवाद देता हूँ। मैं आपको सभी धर्मों की जननी की ओर से धन्यवाद देता हूँ। सभी जाति संप्रदायों की ओर से मैं आप सभी का आभार व्यक्त करता हूँ। मेरा धन्यवाद उन वक्ताओं को भी है जिन्होंने इस मंच का उपयोग करते हुए कहा कि दुनिया भर में सहनशीलता का विचार भारत से फैला है। मैं गर्व करता हूँ कि मैं एक ऐसे देश से हूँ जिसने दुनिया भर में सहनशीलता का विचार फैलाया, और एक ऐसे धर्म से हूँ जिसने सभी धर्म संप्रदायों से सताए परेशान लोगों को शरण दी है। इस अवसर पर मैं एक श्लोक बोलना चाहूँगा जो मैंने बचपन में याद किया था और अभी लाखों लोग इससे प्रेरित होते हैं। जिस तरह अनेकों नदियाँ अलग अलग रास्ते से होकर आखिर में समुद्र में मिल जाते हैं, वैसे हम सब अलग अलग धर्मों से होकर, अलग अलग देश से होकर आए तो एक ही जननी से, है ना? तो हम सब एक हुए। हमें सिर्फ सार्वभौमिक सहनशीलता में नहीं बल्कि सभी धर्मों को एक समान मान के स्वीकार करना है। अंततः आप सभी को दोबारा धन्यवाद। विद्वान और स्वामी विवेकानंद जी की बात। What a nice speech. Let's talk to him. Hello. Namaste. क्या इतनी अच्छी स्पीच आप कैसे बोल लेते हैं? आपकी स्पीच से मैं बहुत प्रभावित हुआ। कैसे बोल लेते हैं आप इतनी अच्छी स्पीच? आखिर गुरुजी किसके हैं? आपके विचारों से मेरे विचार बहुत प्रभावित हुए। क्या आप मेरे साथ मेरे घर लंच पे चलेंगे? चलेंगे, लेकिन मेरा शिष्य भी साथ आएगा। जी अवश्य। मिस्टर हैरिस, ये किताब किस बारे में है? ये किताब लाखों साल पुरानी है। इसमें चार वेदों के बारे में बताया गया, जिसको पढ़ने के लिए मेरे जैसे विद्वान है और बुद्धिमान होना चाहिए। इसको बस आसान लोग नहीं पढ़ सकते, सिर्फ मेरे जैसे ही विद्वान पढ़ सकते हैं। अगर आप पुराना माने तो एक घंटे के लिए आप किताब दे सकते हैं। एक घंटे के लिए? आप इसको एक घंटे के लिए लेकर क्या करोगे? इसको पढ़ने के लिए मेरे जैसे विद्वान, मैं एक विद्वान 10 दिन से इसको पढ़ रहा हूँ, आप इसको एक घंटे में कैसे पढ़ सकते? पढ़ने के लिए कल की जरूरत चाहिए जो तुमसे ज्यादा मेरे गुरुजी के बात है। तुम अपनी गुरुजी की तुलना मेरे से करके मेरा अपमान कर रहे हो। तुम्हारे साथ तुलना होकर मेरे गुरुजी का अपमान हो रहा है। मैं भी देखता हूँ एक घंटे में आपके गुरु क्या कर सकते हैं। भोलू बहुत होना रहता था, जिद्दी और अड़ियल भी है। अब भोलू और विद्वान की बातचीत। नमस्ते मिस्टर हैरिस। हेलो, वैसे आपका नाम क्या है? भोलू। क्या भोलू? नाम तो बोलू है, हरकत उसे तो बोलू जैसे नहीं लगता।
तो फिर अपने गुरु के बारे में ही बता दीजिए। अरे गुरु जी तो बहुत महान है, उनकी वो मेरे भगवान समान है, सिंगल पीस इन द वर्ल्ड। अभी देखते हैं क्या है आपके गुरु, सिंगल पीस इन द वर्ल्ड, अभी देखा जाए। एक घंटे बाद धन्यवाद मिस्टर हैरिस आपकी किताब के लिए, ये किताब तो बहुत ज्ञान पूर्वक है, इसमें प्रश्न संख्या 18 में से ऋग्वेद का ज्ञान दिया गया है, प्रश्न संख्या 300 के बाद इसमें यजुर्वेद का ज्ञान दिया गया है, आखिर के प्रश्नों में इसमें भारत और अन्य देशों के बारे में बताया गया। ओह माय गॉड, आपने इतनी जल्दी इसको कैसे पढ़ लिया? मैं एक विद्वान, मैं इसको 10 दिन से पढ़ रहा हूँ, अभी तक मैंने इसको पढ़ा नहीं, आपने इसको एक घंटे में कैसे पढ़ लिया? इससे यह साबित होता है कि भारत में हर कोई व्यक्ति विद्वान एवं बुद्धिमान है, उनमें से एक आप। मैं क्या मेरे साथ कल लोग भी समारोह करेंगे? तो मेरा स्वभाव है। चलो देवभक्ति का समय आ जाओ। तो हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है, हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है, कोयल की कूक प्यारी पपीहे की नेह न्यारी, कोयल की कूक प्यारी पपीहे की नेह न्यारी, गा रही तराना बुलबुल राग मगर एक है, गा रही तराना बुलबुल राग मगर एक है, हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है। अब मैं अपने नाटक को इन 13 पंक्तियों के साथ समाप्त करना चाहूंगी, जब तक जीना तब तक सीखना, अनुभव ही जगत का सर्वश्रेष्ठ शिक्षक। बहुत बढ़िया प्रस्तुति, और जो समूह गान जो हिंद के देश के निवासी सभी जने एक हैं, आप सभी के विद्यालय में हमारे जवान नवोदय विद्यालय और राजकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय सिमलकोट के छात्र छात्राओं ने बहुत अच्छी प्रस्तुति दी, मैं आप सभी का धन्यवाद करना चाहूँगा। ज़्यादा समय न लेते हुए मैं एक छोटा सा एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि कई बार हमने देखा स्वच्छ भारत अभियान, जब हम करते हैं बात सुनते हैं हम स्वच्छ भारत अभियान हम कहते तो ज़रूर हैं, ठीक, अब क्या होता है जैसे ये फ्रूटी है, ठीक, जैसे ये कोल्ड ड्रिंक, इसमें एक रैपर लगा है, इसमें एक स्ट्रॉ लगी हुई है, तो एक्चुअली क्या है ना, हम इसको निकाल के अब ये कूड़ा छोटा वाला मिलता ही नहीं फिर, है ना, ये बड़ा तो हमने डाल दिया डस्टबिन, वो कहीं गिर गया, तो इसके पीछे अगर आप देखें आपका जहाँ पर ये यू है वहाँ पर आप इसको हल्का सा प्रेस करें ना, देखिए ऐसे, तो अब वो कागज़ तो वहीं बना रहेगा, आपकी स्ट्रॉ निकल गई बेटा, वेस्टेज जो अब ये जो कचरा है ये कचरे के डब्बे में जाएगा, छोटा पॉलीथीन भी आया कि नहीं मजा, तो ऐसी चीजें जो है हमारे स्काउट के बच्चे करते रहते हैं, है ना, अब आप पी के भी देख सकते हैं इसको, है ना। अच्छा, मैं कार्यक्रम के अगले चरण के लिए जी अगले चरण में आते हुए हमारे विद्यालय के यानी कि सिमलकोट विद्यालय के अगर कोई बालक बालिकाएं कोई अपना कार्यक्रम प्रस्तुत करना चाहते हैं आपका स्वागत है, हम भी तो, और आप इन्हें बताइए कि हम भी पीछे नहीं हैं, आप में से कोई आइए बेटा, तालियों से उनका उत्साहवर्धन करिए, आइए बच्चे, है ना, अगर आपको कोई कार्यक्रम करना बिल्कुल करना है बेटा, क्योंकि आदान प्रदान हम नहीं करेंगे तो कैसे एक दूसरे को जानेंगे। मैं तो ये भी कहूँगा प्रधानाचार्य महोदय से अगर कि अनुरोध करूँगा कि अगर कभी हो तो आप हमारे विद्यालय आएँ, हमारे विद्यालय की लैब, लाइब्रेरी, कंप्यूटर लैब्स और मेस की व्यवस्था भी वहाँ पर देखें कैसा क्या होता है, थोड़ा सा हैंड्स ऑन आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा और बहुत अच्छा अनुभव आपको डेफिनेटली उसमें मिलेगा।
दिशा अब न चल सके कोई एक बहुत ही अच्छा कार्यक्रम की प्रस्तुति राजकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय सिमलकोट के 28 छात्र छात्राओं ने यहाँ प्रस्तुत किया। बहुत ही बढ़िया। एक बार तालियों से इनका उत्साहवर्धन फिर से करिए। जवाहर नवोदय विद्यालय पिथौरागढ़ की ओर से अगर प्रधानाचार्य महोदय की अनुमति हो तो हमारे प्यारे छात्र छात्राएं जो राजकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय सिमलकोट के हैं उनके लिए हम जवाहर नवोदय विद्यालय पिथौरागढ़ की ओर से एक छोटा सा गिफ्ट देना चाहते हैं और आशा करते हैं कि आप दिन दूनी रात जो है आप दिन दूनी जो है चौगुनी जो है आप जो है तरक्की करें। और मैं मुदित शर्मा और आयुष को रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ आप वहाँ से उनको डिस्ट्रीब्यूशन करना शुरू करें। इसी बीच कार्यक्रम को थोड़ा सा आगे गति देते हुए हमारे विद्यालय की तरफ से एक नवोदय गीत प्रस्तुत आपकी तरफ किया पेश किया जा रहा है। आप इसका आनंद लें। सर आप वहीं रहो। यस सर। आरती मैम आप भी आप जल्दी गिरने भाई और उठा ले बैनर उठा ले बैनर सर मैं दूसरा किशन भेजिए तो आप विशेष विशेष अभिषेक दूसरा किशन नाम कृष्णा आ जाओ तुम कर लो बेटा स्पोर्ट सर आप भी जाइए Love, baby.
बेटा आप जो रुकावट वाले बच्चे हैं ना, थोड़ा सा सराउंडिंग्स को क्लीन करने में थोड़ा हेल्प करिए। वो डस्टबिन वहाँ रखा है थोड़ा सा। बेटिया सुनो, एक मिनट देखो गर्ल्स, स्काउट क्लब के बाद आपने देखा होगा अभी स्काउट और गाइड और हमारी कक्षा 9 के छात्र छात्राओं ने यहाँ पर स्वच्छता अभियान की एक मिसाल यहाँ प्रस्तुत की है। आजकल क्या है, स्वच्छ भारत अभियान तो हम सभी को पता है ना, जितना हम कर सकते हैं उतना ही कम होता है, ठीक हो गया। हम रिसाइकलिंग पर अगर जोर दें, यानी कि अगर कोई चीज़ को रिसाइकल कर सके, मान लीजिए कि जैसे मैं मैथ्स का टीचर हूँ, मैंने अपना परिचय नहीं दिया, मेरा नाम है हेमंत उप्रेती, TGT मैथ्स टीचर हूँ मैं यहाँ पर जवाहर नवोदय विद्यालय पिथौरागढ़ में। तो कई बार क्या होता है कि जो वेस्ट चीज़ें हैं उन्हीं से भी हम कई सारी चीज़ें बना लेते हैं। जैसे अभी आप इन्हें फ्रूटी पिया, तो ये कौन सा आकार है, किस प्रकार का आकार है, बता सकता है आप में से कोई? क्यूबॉइड, यानी कि घनाभ। क्या है? घनाभ, है कि नहीं? तो वेस्ट मटेरियल से आप उसमें कवर कलर पेपर चढ़ा देते, उसमें आप उसकी मेजरमेंट लिख देते, तो उसका आप क्या निकाल सकते थे, क्षेत्रफल यानी कि सरफेस एरिया निकाल सकते थे, है ना, वॉल्यूम भी आप निकाल सकते हैं, है ना। तो ऐसी सारी चीज़ें हैं। तो कई बार क्या होता है कि जो चीज़ें हमें लगती कि किसी काम की नहीं, कई बार उसी से भी काम निकल आता है। अब्दुल कलाम ने जब पहला परीक्षण किया था, तो उसका जो रॉकेट ले जाने के लिए उनके पास वाहन नहीं था, तो उस रॉकेट के 3 पार्ट थे, तो 3 दिन में 3 बार साइकिल से गए, वो 35 किलोमीटर साइकिल चला के उसको वहाँ पहुँचाया, ठीक। विक्रम साराभाई जिनको जनक माना जाता है ना, अंतरिक्ष अनुसंधान वगैरह में। तो आप देखिए आइडिया जो है कब कहाँ से निकल आए, कोई पता नहीं है कब किसके दिमाग में आइडिया आ जाए। अब देखिए ये प्रोग्राम हमारा प्लान नहीं था, कितना बढ़िया शानदार कार्यक्रम किया है। मैं धन्यवाद प्रेषित करना चाहूँगा और आप ये ना समझिए कि किसी भी मायने में आप पीछे हैं जवाहर नवोदय विद्यालय से, बिल्कुल पीछे नहीं है आप। आप कदम से कदम मिला के चलेंगे तो ज़रूर समाज को गति आप प्रदान करेंगे। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं प्रधानाचार्य महोदय से, श्री भास्कर कर्नाटक जी से अनुरोध करूंगा कि अपना समापन भाषण और हमको आशीर्वाद देने का कृपा करें। आइए सर। माँ सरस्वती के इस प्रांगण में नवोदय विद्यालय से आए हुए शिक्षक वृंद और हमारे मतलब स्टाफ के शिक्षक शिक्षिकाएं, प्यारे बच्चों, बहुत अच्छा कार्यक्रम रहा और ये बड़े सौभाग्य की बात है कि आप लोग अपने बच्चों को लेकर के यहाँ आए। और निश्चित रूप से मतलब ये कि हमारे बच्चों को भी इनसे कुछ देखने और सीखने का मौका मिला, ये बड़े सौभाग्य की बात है। और जैसा कहने को तो बहुत कुछ है, लेकिन गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही, बच्चे बहुत देर से गर्मी में हैं, इसलिए मैं अपनी बात को बहुत ही संक्षिप्त शब्दों में समाप्त कर दूँगा, बहुत जल्दी 1-2 मिनट लूँगा आप लोगों का। देखिए भारत जो है विविधताओं का देश है, विविध संस्कृतियों का देश है, अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं। तो नवोदय की जो अवधारणा है, नवोदय विद्यालय की बहुत अच्छी अवधारणा है। पहले भी अगर हम अपने इतिहास में वो झाँकें, इतिहास की तरफ थोड़ा सा दृष्टि डालें अपनी, तो हम ये देखते हैं कि पहले गुरुकुल चला करते थे, आश्रम में जाके बच्चे पढ़ा करते थे, सुदामा और कृष्ण की जोड़ी थी, है तो ऐसे बहुत से मतलब ये कि जो भी शिक्षा दीक्षा दी जाती थी वो एक आश्रमों में दी जाती थी। और वास्तव में आज के समय में मेरा तो व्यक्तिगत रूप में ये मानना है कि विद्यालय इसी अवधारणा पर केंद्रित किए जाने चाहिए। जगह जगह पर हमारा दुर्भाग्य है, जगह जगह पर विद्यालय खोल दिए गए हैं, है ना। अब जैसे अभी यहीं पर है तो हमारे यहाँ छात्र संख्या बहुत कम है और लोगों का रुझान पता नहीं क्यों पब्लिक स्कूलों की तरफ जा रहा है, जबकि हम ये देखते हैं कि वहाँ से भी उनको कुछ उपलब्ध होने वाला नहीं है। यहाँ पर जो ये अवधारणा है नवोदय विद्यालय की, वास्तव में कि सारे विद्यालय आवासीय होने चाहिए, बच्चों को वहाँ जाके बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। और आप सभी बच्चे बहुत सौभाग्यशाली हैं और मैं ये
चाहता हूँ कि आप लोग इस मौके का, इस अवसर का जो आपके जीवन में आपको मिला हुआ है, इसका आप लाभ उठाइए, अपने माता पिता का नाम रोशन कीजिए, जिस क्षेत्र से आप आए हैं, जहाँ आपका जन्म हुआ है, उस जगह का, उस जन्म स्थान का नाम रोशन कीजिए। और इन्हीं सद्भावनाओं के साथ और इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं अपना वक्तव्य समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद मैं यहाँ व्यक्त करना चाहूँगा, आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि एक सूक्ष्म समय पर इतनी अच्छी व्यवस्था हमें करा के दी। और एक छोटा सा सूक्ति मैं बोलना चाहूँगा, उद्यमेनेव ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथे, उद्यमेनेव ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथे, नहीं सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगा। अर्थात जिस प्रकार सोते हुए शेर के मुँह में हिरण स्वयं नहीं आ जाता, उसका पेट नहीं भर जाता, उसी प्रकार बिना उद्यम के अर्थात बिना परिश्रम के कोई कार्य सिद्ध नहीं हो सकता। आप परिश्रम करते रहिए। अंत में एक बात कहना चाहूँगा कि हमें प्राप्त करनी है, हमें जो है सक्सेस प्राप्त करनी है, तो हम सबके रास्ते अलग अलग हैं, लेकिन पहुँचना हमने वहीं पर है, ठीक हो गया, हमने पीक पर पहुँचना है। देश को आगे बढ़ाने में, चाहे वो उच्चतर माध्यमिक विद्यालय सिमलकोट के बच्चे हों या जवाहर नवोदय विद्यालय पिथौरागढ़ के बच्चे हों, चाहे वो शिक्षक हमारे इस विद्यालय से हों, चाहे हमारे विद्यालय से हों, एक बात हमेशा याद रखिएगा कि हर कोई इसी प्रयास में लगा हुआ है कि हम देश को उन्नति की ओर कैसे अग्रसर करें। यही गति निर्धारित गतिविधि का हमारे पास जो उद्देश्य था वो यही है, पूरा होता हुआ दिख रहा है। आप सभी को एक बार पुनः धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।